आप यकीन नहीं मानेंगे, बचपन से आज तक मैंने किसी पे हाथ नहीं उठाया। ओके। बल्कि ये है कि मेरी वाइफ छिपकली से बहुत डरती है, ओके। तो उसने 2-3 बार घर में मर्डर किया छिपकली का, और मैं हमेशा उससे लड़ जाता हूँ कि यार भगा दो, मारो मत। मारो मत। लेकिन वो पता नहीं उसको क्या हो जाता है, और मैं सिहर उठता हूँ। तो मेरे मतलब अजीब कंट्रास्ट है लाइफ का, कि दुनिया के सबसे खूंखार चीज़ें सब कुछ देख चुका हूँ, लेकिन सबसे ज़्यादा डरपोक भी हूँ।